देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। इसे हिंदी में एक्सकवेटर कहते हैं। ये बड़ी मशीन मिट्टी खोदने के काम आती है। इसका एक लंबा हाथ और बड़ी बाल्टी होती है, जिससे जमीन में गड्ढे खोदे जाते हैं। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। इसे हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। इसके आगे एक बड़ी लोहे की प्लेट होती है। ये मिट्टी, रेत और पत्थरों को धक्का देकर रास्ता साफ करता है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। इसे हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये बहुत ऊंची मशीन होती है। इससे भारी सामान को ऊपर उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखा जाता है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसे हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये ट्रक मिट्टी, रेत और पत्थर ढोने के काम आता है। इसका पीछे का हिस्सा ऊपर उठकर सामान नीचे गिरा देता है। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर। इसे हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। इसमें एक बड़ा गोल ड्रम होता है जो घूमता रहता है। ये सीमेंट, रेत और पानी को मिलाकर कंक्रीट बनाता है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। इसे हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये भारी गोल पहिए वाली मशीन होती है। ये सड़क को दबाकर उसे सीधा और मजबूत बनाती है। देखो बच्चों, ये है बैकहो लोडर। इसे हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। इसमें आगे बाल्टी और पीछे खुदाई करने वाला हिस्सा होता है। ये मिट्टी खोदने और उठाने दोनों काम करता है। देखो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। इसे हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। इसके आगे दो लंबे फोर्क होते हैं। ये भारी सामान को उठाकर ऊपर रखने के काम आता है। देखो बच्चों, ये है टावर क्रेन। इसे हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये बहुत ऊंची क्रेन होती है। बड़ी बड़ी इमारतें बनाने में भारी सामान ऊपर पहुंचाने के लिए इसका उपयोग होता है। देखो बच्चों, ये है असफाल्ट पेवर। इसे हिंदी में असफाल्ट पेवर कहते हैं। ये सड़क पर गर्म डामर फैलाता है, जिससे सड़क चिकनी और मजबूत बनती है। देखो बच्चों, ये है ग्रेडर। इसे हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। ये सड़क और जमीन को समतल करने के काम आता है। इसकी लंबी ब्लेड मिट्टी को बराबर कर देती है। देखो बच्चों, ये है लोडर। इसे हिंदी में लोडर कहते हैं। इसके आगे बड़ी बाल्टी होती है, जिससे मिट्टी, रेत और पत्थर उठाकर ट्रक में डाले जाते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।